Hello everyone and welcome to the channel. So aaj after long we have begun the classes again and it's great to see all of you. So jaldi jaldi join in kar lo, quickly join into the session. So quickly we are supposed to join in. Good morning to all of you. So today we are going to begin with the usual that we had. So usual mein you all are people are aware of the last pattern which we left was ki pehle hum current affairs discuss karenge, uske baad static section pe jayenge, and that is exactly how we are going to move forward over here as well. So वैसे ही चलेंगे. Okay, so before wasting much of the time, we shall begin the session now. Shuru kar dete hai session. Okay, so it remains the same. You're supposed to remain at the same connectivity. The first question that we have for you is this. Chuck Howe has recently received GI tag. It is famous variety of what which has been used in which state over centuries. The first is a product, second is a state. तो चक हाउ को हाल ही में जीआई टैग मिला है. यह किसकी एक प्रसिद्ध विविधता है जिसका उपयोग सदियों से इस जगह पे किया गया है. चक हाउ हैज रिसेंटली रिसीव्ड जीआई टैग. इट इज फेमस वैरायटी ऑफ व्हाट व्हिच हैज बीन यूज्ड इन व्हिच स्टेट ओवर सेंचुरीज. बहुत ही स्पेशल वैरायटी है चखाओ. वेल द मोस्ट ऑफ द आंसर्स आर गोइंग विथ राइस मणिपुर. दैट इज राइट. It is a variety of rice and rice may be, if we have a look at, it is a black rice. ये black rice की variety है और ये मणिपुर की famous है and इसके लिए इसे GI tag दिया गया है. So it is a very aromatic form of rice and black colored rice which is available in Manipur. Manipur में है and इसे recently GI tag दिया गया है. Now what does GI tag stand for? Now GI stands for geographical indication. GI tag geographical indication tag है. किस लिए दिया जाता है? Whenever a product is very unique to a place, एक जगह के लिए बहुत unique है, कोई भी craft work है, कोई भी product है, वो वहाँ का बहुत unique है and special है, उसके origin वहीं से है, तो उसे GI tag दिया जाता है. So it kind of increases its value and पता चल जाता है कि you know एक identification हो जाता है कि yes this is the kind of product we have been looking for and is the best over here. ठीक है. To the next question. To which country did anti-apartheid activist Dennis Goldberg belong? या रंग भेद विरोधी कार्यकर्ता Dennis Goldberg किस देश के थे? He had died recently. तो एंटी एपर्थीड का मतलब है जो रंग भेद विरोधी है. यानी एपर्थीड का मतलब क्या हुआ? दोज हु डिफरेंशिएट ऑन कलर. कलर के बेसिस पे जब डिस्क्रिमिनेशन होता है तो उसे एपर्थीड बोलते हैं. तो टू विच कंट्री डिड द एंटी एपर्थीड एक्टिविस्ट डेनिस गोल्डबर्ग बिलोंग?
your answers, everyone. Okay, so we have answers over here. Those who are going with South Africa, that is right. South Africa se the Dennis Goldberg, and he died recently. He was one of the second hands of, or you can say the major participant in anti-apartheid activism and community protests. In some way, he had a major role, and he had died recently. साउथ अफ्रीका की एक बात और कहें तो साउथ अफ्रीका हैज रिसेंटली बिकम द चेयर ऑफ साउथ अफ्रीका हैज अगर रिसेंट के सिनेरियो की बात करें तो रिसेंटली साउथ अफ्रीका हैज बिकम द चेयर ऑफ अफ्रीकन यूनियन. अफ्रीकन यूनियन की जो चेयर है वो करंटली साउथ अफ्रीका के पास है. Now, which state has launched an agri-entrepreneur facilitation desk to boost primary sectors of economy after lifting the nationwide lockdown? या किस देश ने देशव्यापी तालाबंदी के बाद अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्रों को बढ़ावा देने के लिए कृषि उद्यमी सुविधा डेस्क शुरू की है? Which state has launched an agri-entrepreneur facilitation desk to boost primary sectors of economy after lifting nationwide lockdown? The Agri Entrepreneur Facility Desk किसने लॉन्च किया है? Agri Entrepreneur Facility कौन से स्टेट ने लॉन्च करने का अनाउंसमेंट किया है? तो दिस एग्री एंटरप्रेन्योर फैसिलिटेशन की बात करें तो ये फैसिलिटेशन त्रिपुरा स्टेट ने अनाउंस किया था. एग्री एंटरप्रेन्योर फैसिलिटेशन डेस्क को प्रमोट करने के लिए त्रिपुरा स्टेट गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट किया था कि नेशन वाइड लॉकडाउन हटेगा, उसके बाद वी आर गोइंग टू प्रमोट दोज एंटरप्रेन्योर्स जो एग्रीकल्चर सेक्टर को अपलिफ्ट करने के लिए वर्क करते हैं. सो दोज एंटरप्रेन्योर्स आर वर्किंग ऑन अपलिफ्टिंग द एग्रीकल्चर, क्योंकि वो प्राइमरी सेक्टर इकोनॉमी में आता है. इंडिया का मेजर पार्ट इज डिपेंडेंट ऑन दिस प्राइमरी सेक्टर, एंड सबसे ज्यादा अफेक्टेड जो है वो भी प्राइमरी सेक्टर ही है. प्राइमरी सेक्टर इज वन ऑफ द मोस्ट अफेक्टेड एज वेल एज द मेजर इनकम होल्डर. सो इसकी वजह से एग्री एंटरप्रेन्योर फैसिलिटेशन डेस्क का रिलीज या बनाया जाएगा त्रिपुरा के अंदर. सो ऑल द एमबीएस एंड साइंस ग्रेजुएट्स दे ऑल आर वेलकम ऑन दैट, एंड दे आर गोइंग टू वर्क टुवर्ड्स अपलिफ्टिंग दिस प्राइमरी सेक्टर. कोल माइनिंग हैज बीन परमिटेड इन द फॉरेस्ट एरिया ऑफ विच नेचुरल रिजर्व, या किस प्राकृतिक आरक्षित क्षेत्र के वन क्षेत्र में कोयला खनन की अनुमति दे दी गई है? तो कोल माइनिंग हैज बीन परमिटेड इन फॉरेस्ट एरिया ऑफ विच नेचुरल रिजर्व, या किस प्राकृतिक आरक्षित क्षेत्र के लिए वन क्षेत्र में कोयला खनन को अनुमति दे दी गई है? तो कोल माइनिंग हैज बीन परमिटेड इन विच एरिया. स्टेट्स वगैरह आपको पहले ही बता दिए गए हैं इसके अंदर कि कौन कौन से स्टेट के रिजर्व्स हैं. तो कोल माइनिंग कौन से फॉरेस्ट एरिया में अलाउ की गई है? इफ वी गो फॉर द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, द आंसर इज गोइंग टू बी ऑप्शन डी, देहिंग पटकाई एलिफेंट रिजर्व असम. नाउ इस एलिफेंट रिजर्व के एक छोटे से एरिया में, ऐसे पूरा एलिफेंट रिजर्व नहीं ले लिया है, अ पर्टिकुलर एरिया हैज बीन सिलेक्टेड, एंड उस एरिया के अंदर कोल माइनिंग हैज बीन परमिटेड इन दिस रिजर्व. एंड देहिंग पटकाई एलिफेंट रिजर्व कहाँ है? असम में. नाउ द क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड कि देहिंग पटकाई एलिफेंट रिजर्व कहाँ है, तो दैट इज इन असम. एंड यहाँ पे रिसेंटली न्यूज में क्यों है? क्योंकि कोल माइनिंग हैज बीन परमिटेड इन इट.
Next, which app has been launched by CSIR to connect farmers to supply chain and freight transport management system या किसानों की आपूर्ति श्रृंखला और माल ढुलाई प्रबंधन प्रणाली से जोड़ने के लिए CSIR द्वारा कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? Which app has been launched by CSIR to connect farmers to the supply chain and freight transportation management system? CSIR की फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए, अब तक तो बिल्कुल पता हो जानी चाहिए CSIR की फुल फॉर्म, क्योंकि बहुत ज्यादा न्यूज में है ये टॉपिक. तो CSIR has always been in news, especially after this scenario of COVID-19. CSIR की काफी डिस्कवरीज have been in news. तो CSIR की फुल फॉर्म तो पता ही होगी, तो वो भी बता दो और साथ में कौन सा ऐप लॉन्च किया है ये भी बता दो. Answer for this question goes for Kisan Sabha app, option A. Kisan Sabha app has been launched by CSIR to connect farmers to the supply chain. तो basically क्या है कि जो भी transport related queries हैं या जो transport करते हैं उन लोगों को connect करने के लिए. तो CSIR ने ये लॉन्च किया है किसान सभा ऐप, जिसके अंदर सप्लाई चेन एंड ट्रांसपोर्टेशन मैनेजमेंट दोनों चीजों के ध्यान रखते हुए इस ऐप को लॉन्च किया गया है. Who has written the book Shivaji in South Block, The Unwritten History of Proud People? Shivaji in South Block, The Unwritten History of Proud People की किताब किसने लिखी है? So this is a books and author question, a recent books and authors का question है. So Shivaji in South Block, The Unwritten History of Proud People किसने लिखी है? Now this book has been written by, it's a recent release on Maharashtra Day by Girish Kuber. Now ये book release या announcement जो था ये Maharashtra Day पे किया गया था. अब Maharashtra Day कब होता है? When is Maharashtra Day celebrated? It is on 1st of May. 1st May को Maharashtra Day celebrate किया गया था and Girish Kuber has announced writing this book. ये book अभी release नहीं हुई है. It is being written. October में publish होगी and after publishing it is going to be released. Publish कौन करेगा? Harper Collins is going to publish it. Who has been chosen for Nikkei Asia Prize 2020 for the clean water technology? स्वच्छ जल प्रौद्योगिकी के लिए निकेई एशिया पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना गया है? निकेई एशिया पुरस्कार 2020 या निकेई एशिया प्राइज 2020 के लिए किसे चूज किया गया? हु हैज बीन चोजन टू बी अवार्डेड दिस अवार्ड? ये अवार्ड किसे मिलने वाला है? निकेई एशिया प्राइज की अगर बात करें पहले, सो निकेई एशिया प्राइज हैज बीन फॉर्मड और क्रिएटेड बाय जापान. जापान में ये अवार्ड बना था. तीन कैटेगरीज में ये अवार्ड दिया जाता है. दिस अवार्ड इज गिवन इन थ्री कैटेगरीज और उनमें से एक कैटेगरी है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, जिसके लिए टी प्रदीप हैज बीन गिवन द अवार्ड. सो ऑप्शन डी इज राइट.
टी प्रदीप को ये अवार्ड मिला है। तीन कैटेगरीज में से एक कैटेगरी और वो कौन सी है? साइंस एंड टेक्नोलॉजी। साइंस एंड टेक्नोलॉजी कैटेगरी के लिए टी प्रदीप को निकेई एशिया प्राइस 2020 दिया गया है ना। अपार्ट फ्रॉम दैट टू मोर कैटेगरीज आर देयर, वन इज कल्चर, एक कल्चर हेरिटेज से रिलेटेड होती है, एंड एक इकोनॉमिक एंड बिजनेस से रिलेटेड। सो वी हैव टू मोर कैटेगरीज, ओवरऑल थ्री कैटेगरीज है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, कल्चर एंड इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस, और इनमें से एक कैटेगरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए इंडियन हैज बीन गिवन अवार्ड, दैट इज टी प्रदीप। बाकी दोनों के लिए, कल्चर के लिए इट इज संपन्न फ्रॉम नेपाल, एंड इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस के लिए इट इज फ्रॉम मलेशिया। दो लोग हैं मलेशिया के जिन्हें इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस के लिए अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट, हु अमंग द फॉलोइंग हैज बीन अवार्डेड द न्यूजीलैंड क्रिकेटर ऑफ द ईयर अवार्ड, या निम्नलिखित में से किसे न्यूजीलैंड क्रिकेटर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Among the following has been awarded the New Zealand Cricketer of the Year Award, या निम्नलिखित में से किसे New Zealand Cricketer of the Year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Now awards is related recently were given out. The answer of this question is going to be Ross Taylor, option B. Ross Taylor को क्रिकेटर ऑफ द ईयर अवार्ड मिला है, whereas Kane Williamson को प्लेयर ऑफ द ईयर, बेसिकली ODI प्लेयर ऑफ द ईयर अवार्ड दिया गया। तो न्यूजीलैंड क्रिकेटर ऑफ द ईयर रॉस टेलर एंड केन विलियमसन को ODI क्रिकेटर ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है रिसेंटली। Which state has become the first in the country to provide free and cashless insurance premium to the people of the state? या राज्य के लोगों को मुफ्त और कैशलेस बीमा प्रीमियम प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? First state in the country to provide free and cashless insurance premium to people of state, यानी सभी लोगों को insurance मिलेगा and उसके लिए उन्हें कोई premium नहीं भरना पड़ेगा, कोई transaction नहीं करना है, ये सभी लोगों के लिए है, यानी जो state health scheme है उसी के अंदर सबका insurance covered है। कौन सा state है ऐसा? Now the comments are not exactly visible to me. I cannot see the comments. So if anyone are facing questions, ki names nahi liye comments nahi. Comments are actually not visible to me. But you can show your participation via commenting in that. Which state has become the first in the country to provide free and cashless insurance premium to the people of state? The answer of this goes with Maharashtra, which is the most affected state in terms of health. Health के मामले में currently सबसे ज़्यादा affected state Maharashtra है, and due to COVID-19 obviously, and उसी के लिए country ने announce, sorry, state ने announce किया है कि state health insurance scheme के अंदर सभी को cover किया जाएगा, and they are all going to be given free and cashless insurance premium. Now, which association has launched a national e-commerce marketplace, Bharat Market? या किस association ने एक राष्ट्रीय e-commerce marketplace, Bharat Market launch किया है? So, Bharat Market has been launched recently. बहुत सुना भी होगा आप लोगों ने इसके बारे में। इंडिया का खुद का e-commerce marketplace है। People might also have heard about e-num. तो इससे पहले e-commerce marketplace भारत मार्केट से पहले e-num नाम का एक initiative government of India ने लिया था, and this is the second in terms of e-commerce which India has taken.
And well, the answer of this question goes with CAIT option A. Now, CAIT is Confederation of All India Traders. इन्होंने ये लॉन्च किया है. सो कॉन्फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया ट्रेडर्स हैव लॉन्च्ड दिस ई-कॉमर्स मार्केटप्लेस भारत मार्केट. ईएनएएम की जो बात कर रहे हैं, दैट इज इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट. So, ENAM is National Agriculture Market in electronic form. So, agriculture को already electronic form में ले जा चुके हैं. Whereas, अब commerce को भी, यानी जो traders हैं, उन सब को भी electronic form में ले जाने के लिए भारत market launch किया गया है. किसने launch किया है? Confederation of All India Traders, CAIT. Now, which country has taken over from India in ICC test rankings for the first time since October 2016? October 2016 के बाद पहली बार ICC test ranking में किस देश ने भारत से पदभार संभाला है? You can say कि takeover after 2016, यानी 2016 के बाद, it is the first time कि India ने top नहीं किया है इस ranking. Since 2016, India has been the top rank holder in ICC test rankings except for this time. So, who has taken over this place? All the cricket fans, be active. Well, the answer of this question goes with Australia. Australia has taken over from India to be the top rank holder this time in ICC test rankings. Which product from Kashmir has recently been given GI tag? या हाल ही में कश्मीर के किस उत्पाद को GI tag दिया गया है? GI tag में GI के full form you people have or all aware of. अभी first question में ही GI tag के बारे में बात की गई है. I'm sorry for the disturbance. Okay, so GI tag ke kis Kashmiri product ko mila hai, ya which product from Kashmir has recently been given GI tag. GI tag, GI, those who did not catch up on the first question, GI is geographical indication. And ye ek special indication ka form hota hai for a certain product, ki wo product wahan ka special hai. If we come to this question, कश्मीरी सैफरन को जीआई टैग दिया गया है रिसेंटली, विच इज ऑल्सो नोन एज कश्मीरी सैफरन, या वहां का जो सैफरन है उसे जीआई टैग दिया गया है फॉर इट्स यूनिकनेस, और इट इज ड्यू टू इट्स स्पेशल ओरिएंटेशन एंड कलर, ड्यू टू द स्पेशलिटी ऑफ इट्स कलर एंड स्टफ, इट हैज बीन गिवन दिस. नाउ वी शैल बिगिन ऑन सीजीएल, स्टैटिक पोर्शन पे आते हैं. सो सीजीएल के अंदर आई डोंट think it is going to take much of your time. All you need to do is just be active, because most of it is going to be a recent current. Iske andar jo current affairs the is bar CGL ke andar, as you people might be aware of, jo exam 2020 mein hua hai, 2020 March mein jo hua hai, us exam mein basically current was from the last 3 months. So current bhi itna helpful reh sakta hai, and saath mein saath static bhi important hai. So we'll begin with the CGL. So, all on the board for it. The first question. The Indian Army is set to commission the first batch of women soldiers by which year? Ya Bharatiya Sena kis varsh tak mahila sainiko ko pehle ka pehla batch chalu karne ke liye tayar hai? To iske liye abhi recently Supreme Court judgment aaya tha.
सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली जजमेंट दिया था इन द फेवर कि विमेन शुड बी अलाउड इन द आर्मी, आर्मी में विमेन इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए एंड फुल टर्म कमीशन हो, शॉर्ट टर्म की जगह फुल टर्म कमीशन हैज बीन अलाउड. तो पहले शॉर्ट टर्म था, शॉर्ट टर्म से इट हैज बीन एक्सटेंडेड टू फुल टर्म कमीशन. तो कौन से साल में पहला विमेन सोल्जर्स का बैच आने वाला है, दिस इज द क्वेश्चन फॉर ऑल. एंड द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल गो विद ऑप्शन सी 2021 में इंडियन आर्मी का पहला विमेन सोल्जर्स का बैच आने वाला है. Next question, part 8 of the Constitution of India deals with what? या भारत के संविधान का भाग 8 किससे संबंधित है? In the parts of Constitution, CHSL के वो CPO के अंदर भी काफी questions पूछे गए थे. It's a random part, लेकिन parts तो at least पता होने चाहिए Constitution of India में कि कौन सा part किस चीज के लिए है. Now for panchayats we have part 11. ये अभी sorry not 12, 11. Part 11 ये पंचायत वाला तो recently पंचायत वाली video के अंदर I have told you. All those who do not know, मैं उसके अंदर share भी किया गया है link. So panchayats के बारे में we have already talked about, so you all must be aware of it. Whereas part 8 जो question में पूछा है ये है union territories से related. तो union territories के लिए we have part 8. Now ये completely random question भी नहीं है, as I tell you कि कहीं ना कहीं relevance होता है. तो recently दमनंद दीव एंड दादर एंड नगर हवेली इन दोनों यूनियन टेरिटरीज को कंबाइन किया गया था. सो रिसेंटली इन द मंथ ऑफ दिसंबर मोस्ट प्रोबेबली ये मर्जर हुआ है दो यूनियन टेरिटरीज का एक यूनियन टेरिटरी में. सो इसलिए ये क्वेश्चन में आया है. इतना पुराना करंट अफेयर्स भी नहीं है, वेरी रिसेंट वन. दिसंबर में जब पार्लियामेंट सेशन था विंटर सेशन, उसके अंदर दमन एंड दीव एंड दादर एंड नगर हवेली दोनों को मर्ज कर दिया गया है सिंगल यूनियन टेरिटरी के अंदर. सो यूनियन टेरिटरी का किस पार्ट से रेलेवेंस है, दिस इज कंप्लीटली रेलेवेंट टू द करंट अफेयर्स विच वी हैड टॉक्ड अबाउट अ लॉट ऑफ टाइम्स. इसके ऊपर स्पेशल सेशन भी था प्रोबेबली. Now, which of the following is not located in Odisha? या निम्नलिखित में से कौन ओडिशा में स्थित नहीं है? Which of the following is not located in Odisha? या निम्नलिखित में से क्या या कौन सा रिजर्व ओडिशा में स्थित नहीं है? Which of the following is not located in Odisha? एंड वेल मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व ओडिशा में है, संबलपुर एलिफेंट रिजर्व ओडिशा में है, महानदी एलिफेंट रिजर्व ओडिशा में है, बट सोनितपुर एलिफेंट रिजर्व इज नॉट लोकेटेड इन ओडिशा. इट इज लोकेटेड इन असम एंड अरुणाचल की हिल्स के पास. तो असम अरुणाचल साइड में पड़ता है, दैट इज नॉर्थ ईस्ट ऑफ इंडिया. सोनितपुर एलिफेंट रिजर्व पड़ता है, वेयरएज मयूरभंज, संबलपुर एंड महानदी तीनों एलिफेंट रिजर्व उड़ीसा में है. नाउ विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन ओर ऑफ आयरन, या निम्नलिखित में से क्या लौह का अयस्क नहीं है? Which of the following is not an ore of iron? तो इनमें से तीन iron ores हैं और एक iron ore नहीं है. Which of the following is not an ore of iron? नाम से ही पता चल रहा है, basically it is option A, cuprite. Cuprite is an ore of copper. Cuprite copper ore है, iron ore नहीं है. Now, National Commission for Backward Classes, NCBC, was formed by insertion of which article in the Constitution of India?
भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा एनसीबीसी के लिए राष्ट्रीय आयोग का गठन किया गया था, यानी एनसीबीसी किस आर्टिकल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के थ्रू एंटर हुआ है? नेशनल कमीशन फॉर बैकवर्ड क्लासेस वॉज क्वाइट इन न्यूज इन द मंथ ऑफ ऑगस्ट, मोस्ट प्रोबेबली व्हेन देयर वर सर्टेन रेगुलेशंस बीइंग मेड ऑन पनिशमेंट, कुछ पनिशमेंट रिलेटेड इश्यूज चल रहे थे. सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था ऑगस्ट में फॉर यू नो ब्लेमिंग और डिस्क्रिमिनेशन ऑन बेसिस ऑफ कास्ट, इस पे काफी सारा इशू चल रहा था. तो उसका जजमेंट ऑगस्ट में आया था एंड उसके अंदर दिस आर्टिकल वॉज ऑल्सो डिस्कस्ड. तो नेशनल कमीशन फॉर बैकवर्ड क्लासेस के आर्टिकल की बात करें तो इट इज अंडर द आर्टिकल 338B. आर्टिकल 338B के अकॉर्डिंग नेशनल कमीशन ऑफ बैकवर्ड क्लासेस बनना चाहिए. नाउ नेम द फर्स्ट फीमेल एम्प्यूटी टू क्लाइंब माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला एम्प्यूटी का नाम बताइए. द फर्स्ट फीमेल एम्प्यूटी टू क्लाइंब माउंट एवरेस्ट. And well, the answer of this goes with Arunima Sinha. Arunima Sinha is the first female amputee to climb Mount Everest. Direct question of current affairs. Now, pernicious anemia is caused by deficiency of which vitamin? Pernicious anemia किस विटामिन की कमी के कारण होता है? Anemia, you all people are aware of or you might all have heard about it. Anemia is the situation जहाँ पे hemoglobin level कम हो जाता है. Hemoglobin level is reduced when it comes to anemia. So it is a kind of very common in females. Females में anemia की situation या problem काफी common मानी जाती है compared to men. Coming to the vitamin, B12 is the vitamin jiski deficiency ki wajah se we have pernicious anemia. There are various forms of anemia, one of them being pernicious, and wo B12 ki deficiency se aata hai. Now, India won its which successive title as South Asian Football Federation Women's Championship in March 2019? Ya Bharat ne March 2019 mein Dakshin Asiai Football Mahasangh Mahila Championship mein लगातार या कंसेक्यूटिवली अपना कौन सा खिताब जीता था? तो कौन से नंबर की सक्सेसिव या कंसेक्यूटिव विन थी इंडिया की इन द साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन विमेन्स चैंपियनशिप जो मार्च 2019 में हुई थी? कमिंग फॉर द आंसर ऑफ इट, इंडिया की फिफ्थ कंसेक्यूटिव विन थी, सक्सेसिव फिफ्थ सक्सेसिव विन थी इंडिया की इन द साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन विमेन्स चैंपियनशिप. नाउ एक्सकवेटेड रिमेन्स ऑफ व्हाट आर फाउंड नियर पटना इन बिहार वाज इंस्क्राइब्ड एज अ वर्ल्ड हेरिटेज साइट बाय यूनेस्को इन जुलाई 2016. नाउ वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के बारे में basically Jaipur was quite in news, you people might have heard about ki Jaipur is the second UNESCO World Heritage City. So usi ke saath this question is linked ki World Heritage Site kaun si hai jisme Patna jo Patna mein hai and uske andar there have been certain remains of which of these following cave or pillar or stupa is there. जुलाई 2016 में यूनेस्को द्वारा बिहार में पटना के पास पाए गए किसके उत्खनन अवशेष को विश्व धरोहर स्थल के रूप में अंकित किया गया? एलोरा केव्स,
जो भी आंसर करें, फर्स्ट ऑफ ऑल यू पीपल मस्ट नो लोकेशन हेल्प डेट ओवर हेयर। यहाँ पे आपको जब पटना बोला है दैट मींस अ लॉट ऑफ थिंग्स हैव बीन रिड्यूस्ड, स्पेशली एलोरा केव्स। रीजन बीइंग कि ये बेसिकली साउथ साइड में पड़ता है, इन दिस एरियाज ऑफ महाराष्ट्र एंड गोवा एंड दोज एरियाज, उस साइड पे पड़ता है ये एलोरा केव्स, अजंता एंड एलोरा केव्स। आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इफ वी कम, इट इज ऑप्शन डी, नालंदा महावीरा। ये पटना में पाए गए थे एंड इस एरिया को वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिस्क्लोज किया गया, या इसे बोला गया एज अ वर्ल्ड हेरिटेज साइट बाय यूनेस्को इन जुलाई 2016। नाउ हेडक्वार्टर्स ऑफ बीसीसीआई, बीसीसीआई के चेयरमैन से रिलेटेड क्वेश्चंस वर देयर बिकॉज ऑफ रीसेंट अपॉइंटमेंट। देन वी हैव द हेडक्वार्टर्स डेफिनेटली रिलेवेंट टू इट। बीसीसीआई काफी न्यूज में रहा अगस्त में भी, जब दे केम अंडर द नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। बीसीसीआई अगस्त में उन्होंने बोला था कि फॉर 6 मंथ ट्रायल दे आर गोइंग टू वर्क विद नाडा। अपार्ट फ्रॉम दैट, चेयरमैन अपॉइंटमेंट की वजह से दे हैव बीन क्वाइट इन न्यूज। सेक्रेटरी अपॉइंटमेंट की वजह से दे हैव बीन क्वाइट इन न्यूज, एंड इन सबके नाम आपको पता है। नाडा इटसेल्फ वाज बैंड, ये जनवरी में हटा है, इनके ऊपर से भी बैन, नाडा के ऊपर से। बेसिकली नाडा में भी एनएडीएल, नेशनल एंटी डोपिंग लेबोरेटरी के ऊपर बैन लगा हुआ था जो हटा है। चेयरमैन अपॉइंटमेंट रिसेंटली यू आर पीपल आर अवेयर ऑफ। सेक्रेटरी, ये क्वेश्चन कई बार आया है, अमित शाह जी के बेटे हैं एंड ही इज अ सेक्रेटरी, तो वो भी क्वेश्चन काफी बार आया है। वेर एज इफ वी कम फॉर द हेडक्वार्टर्स ऑफ बीसीसीआई, तो हेडक्वार्टर्स मुंबई में है, हेडक्वार्टर्स ऑफ बीसीसीआई आर इन मुंबई। नेम द फर्स्ट लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ द यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। अ वेरी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो आप लोगों ने कई जगह सुना भी होगा, काफी टीचर्स से सुना होगा, दैट लेफ्टिनेंट गवर्नर के क्वेश्चन डेफिनेटली बन सकते हैं। तो जम्मू और कश्मीर केंद्रीय शासित प्रदेश के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम बताइए। द फर्स्ट लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ द यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर विच वॉज फॉर्म्ड इन द एंड ऑफ अक्टूबर, अक्टूबर 2019 के एंड में फाइनली यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख वर फॉर्म्ड। And the answer of this question would go with option D, Girish Chandra Murmu. Girish Chandra Murmu is the Lieutenant Governor of Jammu and Kashmir. Satyapal Malik state ke the, that is for the state of Jammu and Kashmir he was the governor, and now he has been moved to Goa. अब इन्हें गोवा मूव कर दिया गया है. So Satyapal Malik was the governor of Jammu and Kashmir, and after the bifurcation he has been moved to the state of Goa. What is known as golden city, ya kis city ko golden city ke roop mein jana jata hai, which city is also known as the golden city? Now, golden city का मतलब है basically it is somewhat you can say a desert place जहाँ पे desert ज्यादा हो या golden color ज्यादा दिखता हो। Now, basically color based states जो हैं, color based जो states जानते हो basically राजस्थान area के हैं, as you know pink city, blue city, and here you have golden city as well. तो कलर बेस्ड ज्यादातर स्टेट्स राजस्थान के होंगे या सिटीज राजस्थान की होंगी, एंड हियर इफ वी गो इट गोज विद ऑप्शन डी, जैसलमेर। जैसलमेर इज नोन एज गोल्डन सिटी। नाउ द एग्रीगेट वैल्यू ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड इन एन इकोनॉमी कैन बी कैलकुलेटेड बाय 3 मेथड्स, इनकम मेथड, एक्सपेंडिचर मेथड एंड विच अदर मेथड। एक अर्थव्यवस्था में उत्पादक वस्तुओं और सेवाओं के कुल मूल्य का गणन 3 तरीकों से होता है, आय विधि, व्यय विधि और वो तीसरी विधि कौन है।
इकोनॉमी में अगर कैलकुलेशन हो रहा है एग्रीगेट वैल्यू का, तो वो तीन तरीकों से हो सकता है, तो वो तीसरी मिसिंग मेथड कौन सा है? इनकम मेथड, एक्सपेंडिचर मेथड, मोस्ट ऑफ यू आर अवेयर ऑफ इट, एंड द थर्ड मेथड इज प्रोडक्ट और वैल्यू एडेड मेथड। तीन तरीकों से गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू इकोनॉमी में डिसाइड की जाती है। हु रिनाउंस्ड हिज नाइटहुड इन प्रोटेस्ट फॉर जलियांवाला बाग किलिंग? किसने जलियांवाला बाग सामूहिक हत्या के विरोध में अपना नाइटहुड त्याग दिया था? ना नाइटहुड वॉज गिवन बाय यूनाइटेड किंगडम, या यू कैन से ब्रिटेन, ब्रिटेन में, या यू कैन से ब्रिटिशर्स जो हैं, वो जैसे आजकल वी हैव भारत रत्न एंड पद्म भूषण विभूषण, उस तरह से वहां पे नाइटहुड यूज टू बी गिवन। दैट इज वन ऑफ द क्लोजेस्ट सर्कल ऑफ यू नो मोस्ट टैलेंटेड पीपल, उनका एक क्लोजेस्ट सर्कल था फॉर द क्वीन, एंड दैट वाज पर्सन वाज गिवन नाइटहुड। तो ये नाइटहुड किसने जलियांवाला बाग की हत्याकांड के बाद वापस दे दिया था? टू बी टू अपोज दिस की जलियांवाला बाग मसाकर जो हुआ है दैट इज रॉन्ग, उसको अपोज करने के लिए किसने अपना नाइटहुड वापस किया था? एंड फॉर दैट वी हैव अ सिंपल क्वेश्चन, नाइटहुड किसे मिला था? एंड वो मिला किसे था? इट वाज टू द फेमस राइटर रविंद्रनाथ टैगोर। सो रविंद्रनाथ टैगोर जी वाज गिवन द नाइटहुड, एंड उन्होंने जलियांवाला बाग मसाकर के बाद एज अ साइन ऑफ प्रोटेस्ट इस नाइटहुड को वापस कर दिया था। ये कब दिया जाता था? इट वाज गिवन ड्यूरिंग द टाइम ऑफ कॉलोनियलिज्म। नाउ धर्मराज, युधिष्ठिर रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ, नकुल सहदेव रथ आर फोर ऑफ द पंच रथ ऑफ महाबलीपुरम। फिफ्थ रथ कौन सा है? धर्मराज यानी युधिष्ठिर रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ और नकुल सहदेव रथ पंच रथों में से एक है इन महाबलीपुरम। पांचवें रथ का नाम क्या है? तो रामायण, उसे महाभारत सब देख ही रहे हैं, राइट? महाभारत सब देख ही रहे हैं, तो गेस करना इजी हो गया होगा अब, और जिन्होंने पढ़ा है थोड़ा बहुत इन चीजों के बारे में और भी इजी है। तो गेस इट ऑन द राइट साइड कि धर्मराज रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ, नकुल रथ, ये पांच रथ में से चार है, पांचवा रथ कौन सा है? एंड द फिफ्थ रथ इज गोइंग टू बी द्रौपदी रथ। द्रौपदी रथ, तो ये पंच रथ में धर्मराज, भीम, धर्मराज एंड युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल एंड द्रौपदी के रथ हैं महाबलीपुरम में, जिन्हें पंच रथ के नाम से जाना जाता है। दैट्स फेमस फॉर द नेम। नाउ व्हाट इन चाइना इज द वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट मैन मेड वाटरवे? चीन में इनमें से कौन सा दुनिया का सबसे लंबा मानव निर्माण जल मार्ग है? विच ऑफ द फॉलोइंग इज द वर्ल्ड लॉन्गेस्ट मैन मेड वाटरवे इन चाइना? एंड द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन गोज विद ग्रैंड कैनल, ऑप्शन डी। ग्रैंड कैनल वर्ल्ड का सबसे लंबा मैन मेड वाटरवे है और ये चाइना में है। सो अगर कभी क्वेश्चन ये भी आता है कि ग्रैंड कैनल कहाँ है, तो ये चाइना में है। द गदर पार्टी वॉज फॉर्मड इन विच ईयर? गदर या गदर पार्टी का गठन किस वर्ष में हुआ था? गदर पार्टी वॉज फॉर्मड इन 1913। अलाई दरवाजा, द सदर्न गेटवे ऑफ कुवातुल इस्लाम मॉस्क इन दिल्ली वॉज कंस्ट्रक्टेड बाय
whom, या दिल्ली में फत उल इस्लाम मस्जिद का दक्षिणी प्रवेश द्वार अलाई दरवाजा का निर्माण किसने किया था? तो अलाई दरवाजा दिल्ली में है, इसे दिल्ली का इट इज द गेटवे ऑफ क्वत उल इस्लाम मॉस्क का, मतलब क्वत उल इस्लाम मॉस्क का जो सदर्न गेटवे है उसे अलाई दरवाजा कहते हैं, दिल्ली में है ये बनवाया किसने था? दिल्ली में क्वत उल इस्लाम मस्जिद का दक्षिणी प्रवेश द्वार अलाई दरवाजा का निर्माण किसने किया था? एंड द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज गोइंग टू बी नन अदर देन अलाउद्दीन खिलजी. अलाउद्दीन खिलजी ने ये अलाई दरवाजा बनवाया था दिल्ली में. और ये अलाई दरवाजा कहाँ है? ये सदर्न गेटवे है क्वत उल इस्लाम मॉस्क का. This water treaty was signed between India and Pakistan on which date? Now, ये Indus Water Treaty is one of the most important one. इससे related काफी सारे projects question में हर बार आ जाते हैं because of Pakistan raising issues on those. तो Indus Water Treaty के ऊपर I have explained quite a lot of times कि Indus Water Treaty क्या है. इसके अंदर Eastern Rivers and Western Rivers में divide किया गया है. One set has been given to India, other set to Pakistan. Now Pakistan की तरफ जो rivers दी गई थी उसके अंदर water flow ज्यादा है compared to India. तो इसी वजह से इस treaty के according क्या है कि India उन rivers का, जो Pakistan flowing rivers है उनका flow रोक नहीं सकता, लेकिन स्लो कर सकता है उस के फ्लो को एंड उसके वाटर को यूज कर सकता है. यूज करने में कोई मना ही नहीं है, इंडिया डेफिनेटली यूज कर सकता है लेकिन उसके फ्लो को रोक नहीं सकता. एंड इंडस वाटर ट्रीटी काफी टाइम से न्यूज में इसलिए आ रही थी बिकॉज ऑफ दी टसल गोइंग ऑन बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. इंडिया पाकिस्तान के बीच में काफी सारे इश्यूज चल रहे हैं, एज ऑफ नाउ भी काफी इश्यूज चल रहे हैं और घूम फिर के पुराने इश्यूज पे लेके आने की आदत है. तो दे गो थ्रू दो सेम again. So Indus Water Treaty किस ईयर में साइन की गई थी ये पता है तो भी काफी इजी हो जाएगा. Well, 1960 में ये साइन की गई थी on 19th of September. 19 सितंबर 1960 में Indus Water Treaty was signed between India and Pakistan. इसके ऊपर एक डिबेट ये भी चलती है कि इंडिया कभी भी विड्रॉ कर सकता है इंडस वाटर ट्रीटी से क्योंकि इसमें हेड ऑफ द कंट्री का साइन नहीं है. इंडस वाटर ट्रीटी पे प्राइम मिनिस्टर का साइन है, प्रेसिडेंट का साइन नहीं है. सो इस वजह से भी काफी क्वेश्चन में आ जाता है बिकॉज पीपल स्टार्ट क्रिएटिंग थिंग्स ऑन इट. नाउ वॉट आर होमोजीनियस मिक्सचर्स ऑफ टू और मोर कॉम्पोनेंट्स, या इनमें से क्या है जो दो या अधिक घटकों की सजातीय मिश्रण है? होमोजीनियस मिक्सचर है अमंग द फॉलोइंग, इनमें से कौन सा है जो एक होमोजीनियस मिक्सचर है दो या उससे अधिक घटकों का? तो होमोजीनियस मिक्सचर इनमें से कौन सा है? Enzymes are catalysts. Enzymes are not at all a mixture. Mixture की category में भी नहीं आते हैं. They are not at all mixture. Enzymes are basically catalysts. ठीक है, ये they help in fast in improving the pace of reaction. Reaction को जल्दी कराने के लिए human body में भी have enzymes. बाहर chemistry में ने catalyst बोलते हैं, body के अंदर enzymes बोलते हैं. They are basically digesting and stuff like that, breaking down में work करते हैं. Emulsions are not homogeneous mixture. Amalgam are mixture but not homogeneous mixture. The answer is solution. Solution को हम mixture बोलते हैं. Now the total number of images formed by two mirrors inclined at 120 degree to each other is, दो दर्पणों द्वारा बनाई गई छवियों का कुल संख्या कितनी है अगर दोनों जो दर्पण है वो 120 डिग्री के एंगल पर रखे गए हैं. इफ द टू मिरर्स आर इंक्लाइंड एट 120 डिग्रीज टू ईच अदर तो कितनी इमेजेस बनेंगी? हाउ
हाउ मेनी इमेजेस विल बी फॉर्म्ड अगर एक दूसरे के लिए 120 डिग्री एंगल पे रखा गया है। ये ज्यादातर आप लोग बार्बर शॉप्स पे देखते होगे। बार्बर शॉप्स में वी हैव दोज इमेजेस व्हिच आर केप्ट लाइक दिस, दिस इज 120 डिग्री एंगल टू ईच अदर, एक दूसरे के लिए 120 डिग्री एंगल, यानी एक मिरर यहां लगाया है, दूसरा मिरर यहां लगाया है। ओके सो आंसर, या फिर एक मिरर सीधा लगा दिया, एक मिरर ऐसे लगा दिया, जो यूजुअली बार्बर शॉप पे, एज आई टोल्ड यू, वहां देखने को मिलता है। द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज गोइंग टू बी टू, टोटल टू इमेजेस बनती है व्हेन दे आर इंक्लाइंड टू 120 डिग्री टू ईच अदर। डेप्रिसिएशन इज एन अलाउंस, एनुअल अलाउंस फॉर द वेयर एंड टीयर ऑफ व्हाट, मूल्यह्रास के किसके पहनने और आंसू के लिए वार्षिक भत्ता है। ओके सो हिंदी ट्रांसलेशन इज अवॉइडेड ओवर इन दिस क्वेश्चन कंप्लीटली। डेप्रिसिएशन या मूल्यह्रास किसके वेयर एंड टेयर पे एनुअल अलाउंस दिया जाता है। वेयर एंड टेयर यानी कि यूज किया, जिसको बहुत ज्यादा यूज करते हैं चीजों को, तो वो वेयर एंड टेयर हो जाता है उन चीजों का, यानी एक ही कपड़ा बार बार पहनोगे तो यू आर इसको घिस जाता है वो चीज, तो उसे बोलते हैं वेयर एंड टेयर। तो ये इंग्लिश का फ्रेज है वेयर एंड टेयर, यानी किसी चीज को बहुत ज्यादा यूज करना तो उसमें थोड़ा सा खराबी आने लग जाए स्टफ। तो एनुअल अलाउंस फॉर वेयर एंड टेयर ऑफ व्हाट इज नोन एज डेप्रिसिएशन, एंड द आंसर इज कैपिटल गुड्स। कैपिटल गुड्स के वेयर एंड टेयर के जो एनुअल अलाउंस है उसे डेप्रिसिएशन अमाउंट कहते हैं। पद्मा अवार्ड्स आर अनाउंस्ड अराउंड विच डे एवरी ईयर, पद्म पुरस्कार हर साल किस दिवस के आसपास घोषित किए जाते हैं, कौन सा डे है जिसके आसपास पद्म अवार्ड्स का अनाउंसमेंट होता है। नाउ मोस्ट ऑफ यू कैन गेस इट बाय द फैक्ट कि रिसेंटली अनाउंस किए हैं पद्म अवार्ड, जितना पुराना नहीं है। तो इंडिपेंडेंस डे तो ऑब्वियसली गया, सद्भावना दिवस गया, हिंदी दिवस के अंदर पद्म अवार्ड से रिलेटेड रेलेवेंस कोई नहीं है। द ओनली रेलेवेंस वी कैन फाइंड ओवर हियर इज रिपब्लिक डे, व्हिच इज आल्सो द आंसर। रिपब्लिक डे पे पद्म अवार्ड का अनाउंसमेंट होता है अराउंड दैट टाइम, क्योंकि रिपब्लिक डे के दिन ही अवार्ड दिए जाते हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग कैन बी यूज्ड एज अ कैटलिस्ट इन हाइड्रोजनेशन रिएक्शन, या निम्नलिखित में से किसे हाइड्रोजनीकरण प्रतिक्रिया में उत्प्रेरक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो इनमें से कौन सा है जो एक कैटलिस्ट की तरह यूज होता है। कैटलिस्ट क्या होता है, कैटलिस्ट आर बेसिकली यूज इन फास्टनिंग ऑफ द रिएक्शन, रिएक्शन को जल्दी कंप्लीट किया जाए या स्पीड बढ़ा दी जाए रिएक्शन की, उसके लिए कैटलिस्ट आर यूज। कैटलिस्ट कभी भी रिएक्शन चेंज नहीं करते, वो सिर्फ रिएक्शन की स्पीड बढ़ाते हैं। ठीक है, तो कैटलिस्ट के फॉर्म में इनमें से कौन सा है जो यूज किया जाता है हाइड्रोजनेशन रिएक्शन के अंदर। chemistry question and well the answer is palladium. palladium को use किया जाता है catalyst के form में। last question of the day, the Hyderabad fund has been held by whom in account of the High Commissioner of Pakistan to the UK Habib Ibrahim Rahimtullah। किसे हैदराबाद फंड को पाकिस्तान के उच्चायुक्त हबीब इब्राहिम रहमतुल्ला के खाते में इसके द्वारा रखा गया है। तो किस बैंक के अंदर हैदराबाद फंड है फॉर द हाई कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान। तो हैदराबाद फंड किसने होल्ड कर रखा है, इट इज by the National Westminster Bank to the UK Habib Ibrahim Rahimtullah। Now with this we wind up the session of the day। आज का session यहीं पे खत्म होता है। Facebook page you all are watching on live, and for
further updates of my videos and stuff, you can follow me on Instagram and Telegram. Telegram pe jo ID hai, that is by C. Ashima Shukla, and the name is Current Affairs by Ashima Shukla. Instagram ID is also available and YouTube channel is also available, jiske liye aapko Telegram pe link mil jayega. With this, we wind up the session. Aaj ka session yahi pe khatam hota hai. We'll meet you tomorrow or soon. Thank you for participating in the video and it's been lovely interacting with all of you. Love Kush, class daily hogi ab at around the same time, 11:30 ke around hi class hogi on daily basis. Okay, and I'm sorry for the thing that aaj comments nahi dekh paaye. Kal we will make it possible ki comments bhi visible ho. Okay, time is going to be 11:30 as I told you, the same usually 11:30 or 45 ke beech mein hum class run karte hain, to wahi time rahega. And aaj comments were not available, but tomorrow we'll make them. Thank you.